सो है गाइस, व्हाट्सअप बैक टू माय चैनल गाइस। आज की जो वीडियो रहने वाली है, क्लच जो है अपना, उसमें से साउंड आ रही है चू चू की। सो गाइस, जैसा कि आप आवाज सुन पा रहे होगे, बेसिकली क्लच में से आ रही है जब मैं प्रेस कर रहा हूँ उसे। मैंने YouTube में खुद सर्च करा तो मेरे को कहीं भी नहीं मिला, तो मैंने कहा यार मेरे को खुद भी पता नहीं चल रहा। गूगल पे देखा तो आज की गाड़ी में हाइड्रोलिक आते, पुरानी गाड़ी में केबल आती थी। मैं आपको बताना चाहूँगा, तो मेरी वो गाड़ी रहने वाली, उसमें केबल आती थी। तो क्लच की चूचू का साउंड मेरे को खुद पता नहीं चला, तो मैंने कहा चलो यार अब तो दिखाना बनता है। तो गाइस, आज चलने वाले एसएस मोटर पे बेसिकली क्लच में चूचू की साउंड आ रही है और क्लच में प्ले भी आ चुका है। मेरे को खुद नहीं पता क्या रीजन रहने वाले, वहां पे चल के पता चलेगा क्या कुछ रहने वाला है, क्या इसमें होता है दिक्कत। तो करते वीडियो स्टार्ट, सब कुछ आपको आगे पता चलेगा। तो मेक श्योर आपने वीडियो लास्ट से देखनी, कहीं नहीं जाना। तब से लेके बैठ जाओ, पॉपकॉर्न तो पॉपकॉर्न लेके बैठ जाओ। हमारी वीडियो देख रहे हो तो पिज्जा वगैरह कंपलसरी है। चलिए वीडियो स्टार्ट हो तो आ जाओ। यहाँ पे फर्स्ट इम्प्रेशन में जावेद भैया ने एकदम क्लियरली बोला कि राहुल भाई, आपके क्लच में ऑयलिंग की कमी है। जैसा कि आपने बताया था कि आपकी गाड़ी पहले खड़ी रहती थी, तो ऑयल जो था या फिर ग्रीस जो था वो कहीं ना कहीं सूख चुका था। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे होगे, अपने क्लच का नट बोल्ट खोलने का संघर्ष हो रहा है। मतलब बेसिकली नट खोलने का प्रोसेस चल रहा है। जैसे ही नट खोलते हैं, जो अंदर की स्प्रिंग होती है वो निकलती है। तब मैं आपको दिखाता हूँ, काफ़ी डीप में है, तो यहाँ थोड़ा साइड से मैं एंगल चेंज करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे फाइनली अपना निकल चुका है पूरा क्लच पेडल, जैसा कि आप देख पा रहे होगे। और ये जो स्प्रिंग आप साइड में लगी हुई देख पा रहे होगे, इसी में प्रॉपर ऑयलिंग करनी है। ये ऑयलिंग सूख चुकी थी, जावेद भैया ने ऑयलिंग कर दी है। यहाँ पे ऑयलिंग करने के बाद पूरा, जब जैसे कि आप देख पा रहे हो कि जावेद भैया कुछ दिखा रहे हैं, जैसे ये पूरा सेट होता है, फिर नीचे जो अपना क्लच का जो प्ले है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था कि ये मेरे क्लच का प्ले रहने वाला है, जब उसकी सेटिंग करते तब मैं आपको दिखा। जैसा मैंने आप लोगों से कहा था, जब हमारे जावेद भैया इंजन के नीचे से हमारी क्लच को टाइट करेंगे तब मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अपने, जैसे कि आप देख पा रहे हो, आई होप आपको कैमरा जस्टिस कर पा रहा हो कि जो नट है उसको अच्छे से टाइट कर रहे हैं कि अपने गाड़ी में प्ले आ चुका है क्लच का। फाइनली पूरा नट हमारा टाइट हो चुका है। सो गाइस, जैसा कि आपने सब कुछ देखा होगा, अपना सब कुछ ठीक हो चुका है। क्लच में जो प्ले था वो सब कुछ ठीक हो चुका है। सारा काम अपने जावेद भैया ने किया था। तो जावेद भैया, दिल से थैंक यू सो मच। अगर मैं मारुति सुजुकी ऑफिशियल सर्विस सेंटर तो क्या कुछ का पता नहीं क्या क्या खर्चा हो मेरा बिठा देते। आपने ये दिक्कत, आपने वो दिक्कत, XYZ एक्सेट्रा चीज बोल के मेरा बिल बनाया था भाई बहुत मोटा। सो गाइस, जैसा कि हमने देखो सब कुछ अपना ठीक हो चुका है। यूट्यूब में एक भी वीडियो नहीं थी इसके, मैं खुद बता रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद सर्च किया था। तो भाई, जिनको भी क्लच में साउंड आ रही है चू चू की, मतलब जब हम क्लच प्रेस करते हैं चू चू की साउंड आ रही है, तो भाई मेक श्योर उसे ठीक करवाना ना भूले, क्योंकि क्लच के अंदर जो स्प्रिंग होती है वो कुछ टाइम बाद सूख जाती है। तो मेरे साथ क्या सीन था, गाड़ी खड़ी थी अपनी, अगर रबड़ भी आप कुछ टाइम रखोगे तो कुछ टाइम में वो हार्ड हो जाता है। तो सेम चीज इसके साथ रहने वाली, हार्ड नहीं हुई थी बट उसका जो ग्रीस था, जो ऑयल था, वो सूख चुका था। तो अपना सब कुछ जावेद भैया ने अच्छे से प्रॉपर कर, अब कहीं भी साउंड नहीं आ रही है। आपको मैं एक बार दिखा भी देता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे होगे, कहीं भी आपको साउंड फेस नहीं हो रही होगी, जैसा कि आप देख पा रहे होगे। सारी अपनी साउंड जा चुकी है जो आ रही थी क्लच में से। जैसा कि मैंने आपको दिखा दिया, क्लच में से साउंड भी जा चुका है। सो गाइस, अगर आप भी चाहते हो अपनी गाड़ी की सर्विस कराना बेस्ट प्राइस में, कुछ भी गाड़ी में छोटी मोटी दिक्कत आती है, करवाना सब कुछ बेस्ट रेट में, क्योंकि भाई अगर मैं यही चीज ऑफिशियल जगह कराने जाता, मतलब मारुति की सर्विस सेंटर, तो मेरे को क्या क्या खर्चा बताए थे ये आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। फिर हुंडई में जाते हैं, XYZ कहीं पे भी जाते हैं, आप अच्छे से जानते हो कितना खर्चा बैठाते हैं। सो गाइस, विजेंदर जी का नंबर मैं यहाँ पॉपअप कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल लिंक दे दूंगा, कहीं से भी आ रहे हो भाई बड़े प्यार से पहुंच जाओगे। सो गाइस, यही थी आज की वीडियो। होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आएगी प्लीज लाइक करे बिना मत जाना। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो, यहाँ तक वीडियो देख ली, सब्सक्राइब करके जरूर जाना। शेयर नहीं करो, दोस्त फैमिली और सब तक फैला दो। कमेंट करके जरूर बताना कैसी लगी आपको आज की वीडियो। सो गाइस, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय।